दोस्तों अगर आपके पास भी सैमसंग A73 है और आपके पास कीबोर्ड की टाइपिंग की प्रॉब्लम आ रही है, कोई ऑटो स्पेसिंग, ऑटो वर्ड कंप्लीट या दोस्तों T9 ऑप्शन, इसी तरह का दोस्तों कीबोर्ड में कोई ना कोई मसला है जो कि अपने सेटिंग से सॉल्व करना है। दोस्तों हम टाइपिंग के लिए कीबोर्ड खोलेंगे और कुछ भी टाइप करे बगैर देखिए दोस्तों बाहर हमें सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। हम आएंगे सेटिंग्स में, यहाँ पे दोस्तों हम सबसे पहले लैंग्वेज का बताएंगे आपको। यहाँ से आप लैंग्वेज भी फ़ोन की चेंज कर सकते हैं, फ़ोन की नहीं यानी कि कीबोर्ड की। इसके लिए दोस्तों हमें ये जो है ऑप्शन दिया गया है प्रिडिक्टिव टेक्स्ट, इसको ऑफ रखेंगे दोस्तों। मोर टाइपिंग ऑप्शन में आएंगे दोस्तों, ऑटो कैपिटलाइज में कोई आपने डिसेबल कर देना है। ये सेटिंग करने के बाद दोस्तों आपने कीबोर्ड अपना यूज़ करना है, आपका मसला जो है सॉल्व हो जाएगा। दोस्तों वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल है तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नई वीडियो के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।